أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر الكاذبين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير أولم يسيروا في الأرض فلينظر كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوهم أشد منهم قوة وأثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب ولقد أرسلنا موسى بالبينات بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيونا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال وقال فرعون ذروني أقتل موسى ولدي ربه إني أخاف أن تبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض فساد وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا رجلاً أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يأكوا كاذباً فعليه كذبا وإن يأكوا صادقاً يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بعث الله إن جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد وقال الذي آمنا يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب
مالكم من الله من عاصم ومن يذلل الله فما له من هاد. عزیزان گرامی, یہ سورہ غافر قرآن مجید کا 40th سورہ, اسے سورہ مومن بھی کہتے ہیں, اور خالی سورہ مومن نہیں کہتے ہیں, اس کے اور بھی اوصاف کو پروردگار نے بیان کیا ہے. تقریباً قرآن مجید میں 7 سورے ہیں جن کا آغاز حم میم سے ہوتا ہے, انہی میں یہ سورہ غافر بھی ہے. انہیں روایات میں ان سوروں کو تاج قرآن, لب قرآن, ریحان قرآن, قرآن کی خوشبو سے تعبیر کیا گیا ہے, اور اس میں بہت ساری نصیحتوں کو بھی بیان کیا ہے. جناب موسیٰ اور فرعون کے واقعات کو بھی بیان کیا ہے. آپ دیکھیں, پروردگار اس میں ارشاد فرماتا ہے کہ آج ہر نفس کو اس کے کیے کا بدلہ دیا جائے گا, اور آج کسی طرح کا ظلم نہ ہو سکے گا قیامت کے دن. جیسا جس نے کیا ہے, چاہے چھوٹی نیکی چاہے بڑے نیکی, انشاءاللہ اس کا بدلہ مل کے رہے گا. اور کسی پر کسی طرح کا کوئی ظلم نہ ہوگا, بے شک اللہ بہت جلد حساب کرنے والا ہے. اور پیغمبر, انہیں آنے والے دن کے عذاب سے ڈرائیے, جب دن دم گھٹ گھٹ کر دل منہ کے قریب آ جائیں گے, اور ظالمین کے لیے نہ کوئی دوست ہوگا نہ سفارش کرنے والا ہوگا, شفاعت کرنے والا ہوگا, جس کی بات سن لی جائے. ایسا نہیں ہوگا, وہ خدا نگاہوں کی خیانت کو بھی جانتا ہے اور دلوں کے چھپے ہوئے بھیدوں کو بھی جانتا ہے. یعنی جو ہم نے عام لوگوں کی نگاہوں میں کام کیا ہے وہ تو ہے, لیکن جو ہم نے چھپا کے کیا ہے اس کا تو کچھ بھی نہیں ہے. اب یہاں پہ آپ دیکھیں کہ اللہ جو ہے خیانت کرنے والے کی خیانت کو بھی جانتا ہے, نگاہوں کی بھی خیانت کو, دل کی بھی خیانت کو. انسان اپنے جرائم کی پردہ پوشی کے لیے دو ہی محفوظ راستے اختیار کرتا ہے جہاں سے وہ بچ سکے. یا تو بات کو دل کے اندر محفوظ رکھتا ہے, کسی سے بتاتا نہیں کیا کرتا ہے, ایک کام, یا کسی کو معلوم نہ ہونے پائے, یا آنکھوں کی خیانت سے کام لیتا ہے جس کی گرفت انتہائی مشکل ہوتی ہے. کن آنکھوں سے نامحرم کو دیکھا, دوسروں کی توہین کرنا, شریفوں کا مذاق اڑانا, صاحبان علم کو, صاحبان ایمان کو ذلیل کرنے کے لیے لوگوں کو متوجہ کرنا. خدا نخواستہ کوئی صاحب ایمان ہے, بہت نمازی, روزہ دار, خدمت دین کرنے والا, معصوم تو نہیں ہے, کچھ نہ کچھ لغزش اس سے بھی ہو گئی. اب کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ اگر ہو گئی تو اس سے نہیں کہتے کہ آپ سے ذرا سا یہ کوتاہی. ان سب سے, ان سے کہنے سے کیا فائدہ, غلطی تو ہم کر رہے ہیں, متوجہ تو ہمیں کرنا چاہیے کہ شاید اس میں آپ سے کچھ بھول ہو رہی, یا پھر سے اسے ایک مرتبہ دیکھ لیں, یا ایسا یا ایسا. نہیں, تو یہ جو ہے
शरीफ लोगों की तौहीन करना, इनका मजाक उड़ाना, साहिबान ईमान को जलील करने के लिए लोगों को मुतवज्जे करना, ये सारे काम जबान के बजाय आंखों से लिए जाते हैं और इंसान ये समझता है कि इस तरह इसकी गिरफ्त ना हो सकेगी। और परवरदिगार क्या कह रहा है, परवरदिगार आलम ने इसी नुक्ते की तरफ इशारा किया कि इस इल्म से न आंखों की खयानत से बच सकोगे और न दिलों के राज। हर वो शय का जानने वाला है साहिबान ईमान को मुसलसल इस नुक्ते की तरफ निगाह रखना चाहिए, यानी कहीं भी अल्लाह छोड़ने वाला नहीं है। हमें अम बिल मारूफ भी करना है, नहीं अनिल मुनकर करना है तो कैसे करना। अक्सर ऐसा होता है, खास तौर से हम लोगों के साथ, मजलिस पढ़ रहे हैं हम, दर्स दे रहे हैं हम, अब आप तो 15 सुन रहे हैं, 15-20 उधर सुन रहे हैं, पता नहीं कितने घरों पे देख रहे हैं, आप तो सुन रहे हैं लेकिन कुछ ऐसे हैं जो सुन भी नहीं रहे। अब आप उस बेचारे से जाके पूछिए जिसने सुना भी ना हो कि मौलाना ऐसा कह रहे थे, तो क्या होगा उसको, ना सियाक व सबाक पता है ना कुछ पता है। अब कुछ ऐसे होते हैं कि नहीं, सबसे पढ़े लिखे हम ही हैं, कुछ हाशिया लगाते रहते हैं। हकीकत में वो बात उसी से पूछना चाहिए, जितना अच्छा वो उस मसले को हल कर देगा जो बयान कर रहा है, दूसरा नहीं कर पाएगा। इसलिए कि उसके सामने आयतें, रवायतें, अहादीस उस जिम्न में होती हैं जो बयान करता। तो अल्लाह दिलों के भी राजों को जानता है और जो हमने इशारे इशारे से काम किए हैं उसको भी जानता है। वो हक के साथ फैसला करता है और उसको छोड़कर ये जिनकी इबादत करते हैं वो तो कोई फैसला भी नहीं कर सकते, यानी बुतों की तरफ इशारा है, बताइए बुत क्या फैसला करेगा, कुछ नहीं। ये तो फैसला भी करते हैं, वो कोई फैसला भी नहीं कर सकते। बेशक अल्लाह सबका सुनने वाला और सब कुछ देखने वाला है। क्या इन लोगों ने जमीन में सैर नहीं की और देखते नहीं कि इनसे पहले वालों का अंजाम क्या हुआ, जो इनसे ज्यादा जबरदस्त कुव्वत रखने वाले थे और जमीन पर में आसार के मालिक थे, फिर खुदा ने इन्हें इनके गुनाहों की गिरफ्त में ले लिया और अल्लाह के मुकाबले में इनका कोई बचाने वाला नहीं हुआ। फिरौन ने खुदाई का दावा किया, क्या हुआ जब तहत पड़ा जाके उसी दरियाए नील के साहिल पे, मुझे दुनिया चाहिए, मुझे यहां कल लेने दे, आखिरत में जो करना होगा करना, बारिश आ गई। अब कौन क्या मांगता है हमें क्या पता, लेकिन अल्लाह तो सबकी सुनने वाला है, जानने वाला है। जो दुनिया के बदले आखिरत को बेच रहा है तो अल्लाह कह रहा है ठीक है भाई, तू यही सौदा करना चाहता है, हमें भी मंजूर है। लेकिन हमें गौर करना चाहिए कि देखिए नहीं, इख्तदार हमें मिल सकता है, शोहरत हमें मिल सकती, किसी चीज के पीछे आप भागिए, किसी एक चीज के पीछे आप 2-4 साल में लग कर लीजिए। आप देखें हर समाज और माशरे में आपको ऐसे मिल जाएं, उनके पास कुछ नहीं है, एक चीज सवार हो गई, किसी न किसी सूरत से मुझे समाज और माशरे में शोहरत हासिल करना, और उस सिलसिले में वो दौड़ते रहते हैं, दौड़ते रहते हैं। न घर है, न मकान है, न बीवी, न बच्चे, कुछ नहीं, लेकिन हर इंसान को, हर इंसान की कुछ ना कुछ जरूरत पड़ती है। तो अल्लाह कुछ ना कुछ अता कर देता है लेकिन उसके पीछे भागना पड़ता है। तो ऐसे ही इन लोगों ने किया, तो परवरदिगार आलम ने उन्हें कुछ दिन की मोहलत दे दी, जाओ ठीक है। क्या इन लोगों ने जबरदस्ती नहीं किया और फिर अल्लाह ने उन्हें गिरफ्त में नहीं लिया। ये सब इसलिए हुआ कि इनके पास रसूल खुली हुई निशानियां लेकर आते थे तो उन्होंने इनकार कर दिया और फिर खुदा ने भी इन्हें अपनी गिरफ्त में ले लिया और वो बहुत कुव्वत वाला और सख्त अजाब करने वाला है।
हमने मूसा को अपनी निशानियों और रोशन दलील के साथ भेजा, किसके पास भेजा? वलकद अरसलना मूसा बि आयातना सुल्तानम मुबीना, हमने अपने रसूल को मूसा को खुली हुई निशानियों के साथ सुल्तान मुबीन बना के भेजा, किसके पास? इला फिरौना व हामाना व कारूना फकालू साहिरुन कज़्ज़ा, फिरौन के पास, इला फिरौना फिरौन के पास, हामान के पास, कारून के पास, फकालू साहिरुन कज़्ज़ा, तीनों के तीनों झूठे थे। तो क्या पूरे मिस्र में यही तीन थे? बताइए, मिस्र की आबादी और थी कि नहीं थे? लेकिन सरदार यही थे, सारी बुराई के सरदार यही थे। एक के पास दौलत थी, एक के पास इख्तदार था, एक के पास मक्कारी और अय्यारी थी। हामान फिरौन के वजीर का नाम है और कारून इसका दूर का सबसे बड़ा, इस दौर का सबसे बड़ा दौलतमंद था। हामान फिरौन के वजीर थे और कारून इस दौर का सबसे बड़ा दौलतमंद इंसान था, और बाज लोगों के ख्याल में ये फिरौन का वजीर मालियात था। बहरहाल अजाब इलाही के सामने न वजरात काम आने वाले हैं न हुकूमत। दूसरे लफ्जों में यूं कहा जाए कि फिरौन की तमकनत और सल्तनत का मुजस्समा था और हामान बातिल मंसूबा बंदी का नमूना, और कारून अपने दौर का सबसे बड़ा सरमाएदार था। और गुमराहों में इस तरह के तीन किरदार कलीद रवा अदा करते हैं, यानी ये तीनों अपने दौर के एक्सपर्ट थे, इसीलिए परवरदिगार आलम ने इन्हीं को कहा। ये अजीब बात है, कुदरत ने जनाब मूसा के मुकाबिल में सारी कौम को छोड़कर, सारी कौम को छोड़ दिया एक तरफ, ये तीन एक तरफ, एक फिरौन है साहिब इख्तदार, एक उसका वजीर है, और ये जो है उस वक्त का सबसे बड़ा दौलतमंद, ये तीन चीज चाहिए इख्तदार चलाने के लिए, तीनों उसके पास मौजूद है। सारी कौम को छोड़कर सिर्फ तीन अफराद का जिक्र किया, हर मूसा के मुकाबिल में गुमराही और फसाद की बुनियाद ऐसे ही अफराद हुआ करते हैं। और ये भी अजीब व गरीब बात है कि ये तीन अफराद की हैसियत भी ये थी कि एक हाकिम था, दूसरा उसका वजीर था, तीसरा अपने दौर का गनी और मालदार था। हाकिम ने अपनी हर शरारत में वजीर का सहारा लिया, वजीर ही मशवरा देगा, हर शरारत में उसको शरीक किया, जैसा कि कुरान मजीद में भी सराहत के साथ बयान है। रब्बुल आलमीन उम्मत इस्लामिया को इस वक्त से महफूज रखे जब तारीख अपने आप को दोहराने लगे और फिरौनियत दोबारा मंजरे आम पे आ जाए, यानी अगर फिर कभी ऐसा जमाना आए तो इंसान को अलर्ट हो जाना चाहिए कि अब साहिब ईमान की हुकूमत नहीं है, फिरौन की हुकूमत, अब जो है साहिब ईमान वजीर नहीं है बल्कि हामान है, और साहिब दौलत जो है कोई और नहीं कारून। लिहाजा देखना चाहिए इस वाक़े को, इसीलिए बयान किया कि ताकि हर इंसान देख ले कि जो हजारों बरस पहले जिस तर्ज पर हुकूमत चलाई गई, आया वो जमाना फिर आया या नहीं आया। अगर आता है तो समझ जाइए कि ये फिरौनी हुकूमत है, हामानी हुकूमत है, कारूनी हुकूमत है। फिरौन ने कहा जरा मुझे छोड़ दो, मैं मूसा का खात्मा कर दूं। जब मूसा बार बार जा रहे थे, समझा रहे थे, अब इसे इख्तदार के नशे ने, अब मुझे छोड़ दो, मैं मूसा का खात्मा कर दूं, और ये अपने रब को पुकारें। क्या? अपने रब को कौन? मूसा पुकारें, मुझे खौफ है कि कहीं ये तुम्हारे दीन को बदल न दें और जमीन में कोई फसाद न बरपा कर दें। मूसा ने कहा कि मैं अपने और तुम्हारे परवरदिगार की पनाह हासिल कर रहा हूं हर उस मुतकब्बिर के मुकाबले में जिसका रोजे हिसाब पर ईमान नहीं है। काला मूसा
इन्नी उस तो बिरब्बी व रब्बिकुम मिन कुल्ल मुतकब्बिरिन ला युमिनु बियौमिल हिसाब, मैं हर उस तकबर करने वाले से अल्लाह की पनाह चाहता हूं जो कयामत पर रोजे आखरत पर यकीन नहीं रखता। यानी इस वक्त जब इसने ऐसा जाल बिछाया तो जनाब मूसा ने दुआ की कि परवरदिगार मैं ऐसे मुतकब्बिर से पनाह चाहता हूं कि जो रोजे कयामत और आखरत पर यकीन नहीं रखता है। फिरौन वालों में से एक मर्द मोमिन ने जो अपने ईमान को छिपाए हुए था ये कहा कि क्या तुम लोग किसी शख्स को सिर्फ इस बात पर कत्ल कर रहे हो कि वो कहता है कि मेरा परवरदिगार अल्लाह है और वो तुम्हारे रब की तरफ से खुली हुई दलीलें भी लेकर आता है, और अगर झूठा है तो इसके झूठ का आजाद इसके सिर होगा, और अगर सच्चा निकल आया तो जिन बातों से डरा रहा है वो मुसीबतें तुम पर नाजिल भी हो सकती हैं। बेशक अल्लाह किसी ज्यादती करने वाले और झूठे की रहनुमाई नहीं करता। उसने जो इसके दरबार में था समझाने की कोशिश की, लेकिन सोचिए जिसे नबी समझा रहा है नहीं समझ में आता, उसे दरबारी की ओर आया की बात क्या समझ में आई। ये आए करीमा पुकार पुकार कर ऐलान कर रही है कि नुमाइंदे परवरदिगार के तहफ्फुज के लिए अपने ईमान को मख्फी और इसका इजहार न करना, जैसे जबान शरीयत में तकिया कहा जाता है काबिल तारीफ अमल है जो इंसान को मालिक कायनात की नजर में काबिल तारीफ और तौसीफ बना देता है। अब बाज मुसलमान का तकिये पर एतराज करना, उसे हक के पर्दापोशी का नाम देकर इसके खिलाफ तरह तरह की आवाजें उठाना एक इंतहाई हैरत अंगेज अमल है जो सरासर सराहत कुरान के खिलाफ है। किसी चीज के हक और सिद्क होने के माना ये नहीं है कि इसका ऐलान किया जाए और इसे बहर सूरत मंजरे आम पर लाया जाए। इसका मतलब पर्दापोशी और इसका मख्फी रखना हराम और जुर्म हो जाएगा। हक का मतलब सिर्फ यह है कि इसे हक तस्लीम किया जाए और जहां इसके इजहार की जरूरत हो वहां इसके पर्दापोशी न की जाए। जिस तरह कुफार और मुशरिकीन को पैगंबर इस्लाम के बारे में तमाम हकायक का इल्म था और वो इनकी पर्दापोशी करते थे ताकि दुनिया पर ये हकायक आम न हो सके, वरना सब हल्का बगोश इस्लाम कबूल कर लेंगे, इस्लाम वाले हो जाएंगे और हमारे आबाए दीन और मजहब का कोई नामो निशान न रह जाएगा। अब आप देखें जनाब मूसा भी पैगाम को पहुंचा रहे हैं लेकिन जब बात नहीं सुनी तो वो जो अपने ईमान को छुपाए हुए था दीन इस्लाम पर, लेकिन अब इसने देखा कि नहीं अब हक बात कहना चाहिए और हक बात कही, हक को छिपाया नहीं, हक को छिपाया नहीं बल्कि उसका इजहार किया फिरौन के सामने, हमान के सामने, नमरूद के सामने। और फिर मिसाल भी वही दी पैगंबर की कि काफरीन भी रसूलुल्लाह के सारे खसूसियात जानते थे, ये कभी झूठ नहीं बोलेंगे, इनकी सदाकत का कलमा तो अपने वाले भी पढ़ते थे दूसरे भी पढ़ते थे, लेकिन अगर हम कह देते हैं कि ये सच्चे हैं ये अच्छे हैं हम जिसे मानते हैं इसमें कोई दम नहीं है तो फिर तो हमारा दीन ही खत्म हो जाएगा। सब जान रहे हैं लेकिन इसलिए नहीं कह रहे हैं कि हमको अपना दीन छोड़ना पड़ेगा, ये किसकी फितरत है? काफिरीन जिन्होंने रसूल का कलमा नहीं पढ़ा। अब देखें ईमान लाने वाले शख्स ने कहा ऐ कौम मेरे बारे में इस दिन से अजाब का खतरा महसूस कर रहा है जो दूसरी कौमों को अजाब का दिन है, कौम नूह कौम आद कौम समूद और इनके बाद वालों जैसा हाल, और अल्लाह यकीनन अपने बंदों पर जुल्म करना नहीं चाहता, और ऐ कौम मैं तुम्हारे बारे में बाहमी फरियाद के दिन से डरता हूं, कयामत के दिन से डरता हूं जिस दिन तुम सब पीठ फेर कर भागोगे
और अल्लाह के मुकाबिल में कोई तुम्हारा बचाने वाला ना होगा। जिसको खुदा गुमराही में छोड़ दे उसका कोई हिदायत करने वाला नहीं। और इससे पहले यूसुफ भी तुम्हारे पास आए थे, मूसा से पहले, इससे पहले यूसुफ भी तुम्हारे पास आए थे, तो भी तुम इनके पैगाम के बारे में शक ही में मुब्तला रहे। यहां तक कि जब वो दुनिया से चले गए तो तुमने ये कहना शुरू कर दिया, खुदा इसके बाद कोई रसूल नहीं भेजेगा। इसी तरह खुदा ज्यादती करने वाले और शक्की मिजाज इंसानों को इनकी गुमराही में छोड़ देता है। दो लोग गुमराही के गुमराही में रहते हैं, कौन? शक्की मिजाज इंसान, कभी कुछ कभी कुछ, इसका कोई इलाज नहीं। जब तक आपको किसी चीज में शक हो उसके दलील फराहम करने की कोशिश करते रहे, जब तक दलील ना मिल जाए तलाश करते रहे, इंशाल्लाह जिंदगी इंसान की कामयाबी में गुजरेगी। जो लोग आयात इलाही में बहस करते हैं बगैर इनके कि इनके पास खुदा की तरफ से कोई दलील आए, वो अल्लाह और साहिबाने ईमान के नजदीक सख्त नफरत के हकदार हैं। और अल्लाह इसी तरह मगरूर और सरकश इंसान के दिल पर मोहर लगा देता है। यानी जब चीजें बिल्कुल वाजे और रोशन हो जाएं उसके बाद भी इंसान हक बात को कबूल न करे तो फिर अल्लाह ऐसी मोहर लगा देता है कि फिर उसका ईमान में दाखिल होना मुश्किल हो जाए। और फिरौन ने कहा कि हामान मेरे लिए किला तैयार कर कि मैं इसके असबाब तक पहुंच जाऊं, किला तैयार कर कि मैं इसके असबाब तक पहुंच जाऊं। मकसद क्या था? फिरौन की हरकत का कतान ये मकसद था कि वो खुदा मूसा का सुराग लगाना चाहता था। इसे सब मालूम था कि मूसा का एक खुदा है जो खुद फिरौन का भी खुदा है। इसे महल की छत से नहीं देखा जा सकता, लेकिन वो अपने कौम के सादा लो अफराद को धोखे में रखना चाहता था और अपनी हुकूमत की बका और इसके दवाम का ख्वाहिशमंद था। वरना इसे इतना शऊर तो होता कि जो सीढ़ी लगाए बगैर मूसा के खुदा का पता नहीं लगा सकता, उसने खुद खुदाई का दावा किस बुनियाद पे किया? जिसे मूसा के खुदा को पता लगाने के लिए सीढ़ी की जरूरत पड़े वो खुद कैसे खुदा हो सकता है? किस बुनियाद पर? और क्या ऐसे जाहिल और आजिज को भी खुदा बनने का कोई हक हासिल है? लेकिन आप देख लें, जब इख्तदार मिल जाता है, ताकत मिल जाती, इख्तदार मिल गया। अब आप देखें, छोटे से छोटे मुल्क को देखें, कोई हाकिम की कुर्सी पे बैठ गया, अब उसके पास फोर्स है, उसके पास जज हैं, उसके पास सारी चीज, अब कौन इंसान उसकी ताकत के मुकाबले में ताकत दिखा सकता है? वो अगर आपको कत्ल कर दे तो कुछ नहीं, वो आपको मरवा दे तो कुछ नहीं, आप कुछ करें तो आपके लिए FIR, आपके लिए जेल, आपके लिए सजा, सब कुछ। तो जिसके पास इतनी बड़ी हुकूमत है, इख्तदार है, वो जैसे चाहता है, उसके लिए कोई कानून नहीं। कानून सब उसके लिए है जिसने उसे हाकिम बनाया है। लेकिन हकीकत में आप देखें, बहुत दूर की चीजें हैं कि इसीलिए जब भी इलेक्शन होता है किसी कौम के पास टाइम नहीं। पता नहीं कितनी कौमें मुल्क में रहती हैं, किसी के पास ये टाइम नहीं है कि वो ये देखे कि इसने जिंदगी में क्या किया है आज तक। अरे 2-5-10 साल की उसकी हिस्ट्री देखिए, जहां पैदा हुआ उसने अपने समाज में क्या किया, माशरे में क्या किया, महल्ले में क्या किया,
जब हम उसको इतना बड़ा इख्तदार दे देंगे तो पूरे मुल्क के साथ क्या करेगा। तो ऐसे अफराद को देखकर हमें साहिब इख्तदार तक पहुंचाना चाहिए। किसी पार्टी जब वो बन जाता है फिर वो जो चाहता है, फिर 5 बरस सारी कौमें फरियाद करती हैं, ये तो ये कर रहा है, ये तो ये कर रहा है, ये तो ये कर रहा है। अरे उस दिन तो भाई आपके पास रैली में भी जाने का पैसा था, उसके खाने का भी था, उसके साथ टहलने का भी था, क्योंकि 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। उस टाइम हमने गौर ही नहीं किया। तो बिल्कुल बॉयलर मुर्गी की तरह कैसे हैं कि 100 पड़ी हुई हैं, एक को पकड़ता जबा करता, वो कहती ची, दूसरी सब खामोश। तो इंसान को गौर करना चाहिए कि हमें कैसा हाकिम मुकर्रर करना है, कैसा नहीं। ये सबका फरीजा है। कितने हमारे मुल्क में आप देखें ऐसे हैं कि जिस दिन वोट होगी उससे अच्छा दिन सोने का कोई नहीं। सबसे आज सारे काम धाम बंद है, आज आराम कर लो, उसके बाद प्रॉब्लम नहीं। जब भी ये चीजें हो तो हम लोगों को नहीं बल्कि जितने भी मुल्क में रहते हैं उन्हें कैंडिडेट की थोड़ी सी तफसील मालूम होना चाहिए कि इसने कभी भी महल्ले पड़ोस में कोई अच्छा काम किया है कि नहीं किया। और अगर सारे जरायम ही किए हैं तो इतनी बड़ी जब हम इख्तदार पे इसे बिठाल देंगे तो ये क्या करेगा, और अगर अच्छा किया होगा तो इंशाल्लाह अच्छा करेगा। वही बिल्कुल फिरौन के जमाने के वाकयात आप देखें। वो जो शख्स ईमान ले आया था, इसने कहा ऐ कौम वालों मेरा इत्तबा करो, मैं तुम्हें हिदायत का रास्ता दिखा सकता हूं। जिसने ईमान को यक्तुबो ईमान हूं, जो ईमान को छिपाए हुए था उसने कहा कौम वालों याद रखो ये हयात दुनिया सिर्फ चंद रोजा लज्जत, चंद दिन की मजा है, और हमेशा रहने का घर सिर्फ और सिर्फ आखिरत, आखिरत के सिवा कुछ नहीं। ये दुनिया चंद दिन, जो भी कोई बुराई करेगा उसे वैसा ही बदला दिया जाएगा, और जो नेक अमल करेगा चाहे वो मर्द हो या औरत, बशर्ते साहिब ईमान भी हो, इन्हें जन्नत में दाखिल किया जाएगा और वहां बगैर हिसाब रिस्क दिया जाएगा, यानी कोई हिसाब किताब नहीं होने वाला। इस सिलसिले में मुफक्किरीन इस्लाम में यह बहस पाई जाती है साहिब ईमान के सिलसिले में कि नजात के लिए ईमान काफी है या अमल। अल्लाह ने क्या कहा, बशर्ते साहिब ईमान हो उसे जन्नत में दाखिल किया जाए। ईमान का लफ्ज इस्तेमाल किया, वमन अमिला सालेहन मिन जकरिन और उनसा, चाहे मर्द हो या औरत, वह मोमिन और वो मोमिन हो, फउलाइका यदखुलून अलजन्ना, वो जन्नत में दाखिल कर दिया जाएंगे। ये लफ्ज इस बात की दलील है कि जन्नत के लिए ईमान बहरहाल जरूरी है। पहली शर्त ईमान है, सिर्फ ईमान काफी नहीं है और इसके साथ अमल साले जरूरी है। मिसालें बहुत हैं, दुनिया और आखिरत की हमरंगी की अलामत है, और बेहिसाब लफ्ज इशारा है कि हिसाब व किताब रखना इसका काम है जिसे माल के खत्म हो जाने का अंदेशा रहता है। रब्बुल आजमीन का खजाना तो खत्म ही नहीं होने वाला, एक ही इशारा। दूसरा कि आया खाली ईमान, यहां लफ्ज ईमान कहा है अल्लाह ने, वह हुआ मोमिन, जो मोमिन हो यानी ईमान हो। अब यहां पर इख्तलाफ होता है कि ईमान ही काफी है या अमल जरूरी है। युदखिलुल जन्ना, किसे जन्नत में दाखिल किया जाएगा बगैर हिसाब, यानी वहां कुछ हिसाब किताब नहीं होना। आप सोचे कोई घर का ऐसा आदमी है कि उसे कहीं हिसाब किताब नहीं देना, उससे कोई पूछने वाला नहीं, तो वो इतनी मेहनत से कोई हिसाब भी नहीं रखता। लेकिन एक अकाउंटेंट है आप यहां काम करता है, कई पैसा आया कई पैसा सब वो रखता है। क्यों, उसे शाम में बताना है, महीने में बताना है, साल में बताना है,
लेकिन इसका क्योंकि किसी को हिसाब ही नहीं बताना, अगर कुछ 19-20 है तो गया ही कहां। अब इसे देखना पड़ेगा, बास अफराद ने ईमान को काफी करार दिया है और कौम को अमल से बेनियाज बना दिया है, और बाज ने अमल को काफी करार दिया है, ईमान को गायब कर दिया है। कुफार और मुशरिकीन को भी जन्नत में दाखिल कर दिया है, आए करीमा ने दोनों की तर्दीद कर दी, नजात और जन्नत के लिए ईमान और अमल दोनों ही जरूरी है। काफिर को उसकी नेकियों का बदला जरूर दिया जाएगा लेकिन उसे जन्नत में दाखिल नहीं किया जाएगा, इसीलिए दुनिया को काफिर की जन्नत करार दे दिया गया है ताकि आखिरत की जजा का सवाल ही न रह जाए। इसी तरह मोमिन को इसके बदअमली की सजा जरूरी मिलेगी, चाहे इसी दुनिया में क्यों ना मिले, ईमान के जेर असर बाद में जन्नत में दाखला क्यों ना मिल जाए। ईमान और अमल का बेहतरीन फैसला यह है कि ईमान जन्नत में दाखले का जरिया है और अमल जहन्नम से बचने का जरिया। ईमान जन्नत में दाखले का जरिया है, अमल जन्नत से जहन्नम से बचने का जरिया, लिहाजा अमल भी जरूरी है ईमान के लिए। लेकिन पहले अमल, ईमान मुस्तहकम होना चाहिए, इसलिए कि ईमान की कजा नहीं है, अमल की कजा भी है। अगर आप ईमान ही नहीं रखते हैं, नमाज कोई चीज नहीं, खुदा नखास्ता रोजा कोई चीज नहीं, हज कोई चीज नहीं, ईमान ही नहीं, तो अब इसके लिए कोई जरिया नहीं है कि किसी से आपके सिलसिले में खुदा नखास्ता ऐसे अफराद भी आपको दिख जाएंगे, मैं तो इस चीज को नहीं मानता, तो अब उसके लिए मरने के बाद किसी से आप कलमा नहीं पढ़वा सकते। लेकिन खुदा ना खास्ता कोताही की बुनियाद पे कुछ नमाजें छूट गई, कुछ रोजे छूट गए, कुछ खैर व खैरात छूट गई उसके जिम्मे थी, तो ये बाद में अदा किया जा सकता। लिहाजा ईमान हर हाल में इब्तिदा से लेके इंतहा तक जरूरी। आपके पास ईमान भी था अमल भी था, लेकिन खुदा ना खास्ता आखिरे वक्त में आपका ईमान चला गया तो सब कुछ चला गया। और अगर अमल जनाबे हुर को देख लीजिए कामयाब, उमर साद को देख लीजिए हुकूमत रहे, क्या नमाजें नहीं पढ़ता था, क्या अहकामत इस्लामी को नहीं मानता था, बहुत सारे। इसीलिए जरूरी है कि जहां हम सेहत की दुआ करते हैं, जहां हम रिस्क की दुआ करते हैं, जहां हम कामयाबी की दुआ करते हैं, इन सब में सबसे ज्यादा जरूरी है कि हम ईमान की सलामती के साथ इस दुनिया से जाएं। और इसके लिए बहुत जरूरी है आप देखें कि हम कभी कभी ताकीबात ज्यादा पढ़ते हैं, जितना ज्यादा पढ़ते हैं अच्छा, लेकिन हमको पांचों नमाजों में थोड़ा सा तब्दील कर लेना चाहिए। हम किसी में थोड़ा सा फोकस कर लें आखरत पे, दुआए हिफ्ज़े ईमान पढ़ लिया, दुआए अदीला पढ़ लिया, दुआए उज़्र व तकसीर पढ़ ली, कि हम ईमान की सलामती के साथ इस दुनिया से जाएं। रज़ी तो बिल्लाह के लिए बेपनाह ताकीद छठे मांग ईमान की सलामती के लिए हर नमाज के बाद, दुआए अदीला जिंदगी में चाहे एक ही मरतबा, दुआए उज़्र व तकसीर, ताकि हम ईमान की सलामती के साथ, शैतान मरा नहीं है जिंदा। उसके बाद दूसरी नमाज में हमने वालदैन अजीज व करीब से ले रहमी चाहे जैसे, इसी तरीके से तीसरी चीज में हम चाहे दुनिया की तरफ रागिब होंगे, बगैर दुनिया के भी इंसान का काम नहीं चलने वाला, सेहत सलामती। इसलिए कि अगर हम ज्यादा लंबा नहीं कर सकते, मसलन नमाज जमात में आए बहुत टाइम ही नहीं, थोड़ा सा वक्फा है तो बाकी हम बाद में पढ़े, लेकिन हम इसको तकसीम कर सकते हैं। कुनूत है, क्यों मुख्तलिफ कुनूत है आप देखें,
आगा क्या ला इलाहा इल्लल्लाहु लहलीम करीम ला इलाहा इल्लल्लाहु ललील अजीम सुभान अल्लाह रब्बिस समावाति सबहु माफिल अर्ज। आप देखें आगाए शिस्तानी क्या उसकी बहुत ताकीद है, और ये मरने के वक्त भी और उसमें। और मैं तो अभी बहुत जमाने के बाद गया तो आप जितने हरम में देखेंगे कसरत से इमाम की सलामती की दुआ, और ये अक्सर कुनूत में आपको वहां मिलेगी। बहरहाल हम ये कहते हैं दुआए गरीब कितनी छोटी है, या अल्लाह या रहमान या रहीम या मुकल्लब अल कुलूब सब्बित कल्बी अला ईमान की सलामती। किसी नमाज में इसको पढ़ लिया, किसी में वालदैन के लिए रब्बना फिल्ली वाले वाले दैया वलील मोमिनीन, किसी में जो है अहले बैत से तवसल कर लिया अल्लाहुम्मा ज़ुक्नी शफ़ात अल हुसैन मासूमीन के सिलसिले में, किसी में मान लीजिए रिस्क के लिए, सब दुआएं मौजूद हैं। थोड़ा थोड़ा टुकड़ा हम किसी से ले सकते हैं, तो अगर इस तरीके से हम कर लें तो हमारे लिए बहुत बेहतर, बहुत आसानियां पैदा हों। लिहाजा सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि ईमान की सलामती के साथ जाएं। कोई नमाज कोई वक्त ऐसा नहीं गुजरना चाहिए कि जब हमें ईमान की सलामती की दुआ नहीं करना चाहिए। यहीं पे बात को तमाम करते हैं इंशाल्लाह, अभी मगरिब बाद आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। परवरदिगार हम सबको अहले बैत की सीरत पे चलने की तौफीक इनायत फरमा, मज़ारात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, उलमाए अल्लाम के सायों को हमारे सरों पे बाकी फरमा, इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सब को उनके आवान शुमार फरमा। वो तकबल मिलना है एक बार।